हाय गाइज, आज हम आपके सामने देखो ये जूना मिक्सर है। इसको नया मिक्सर करके दिखा रहे हैं। इसकी पूरी बॉडी चेंज कर रहे हैं। कैसे करना है पूरा वीडियो देखिए आप। उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि जो जूना मिक्सर एकदम टूट चुका है उसको एकदम उसकी ज़िंदगी बदलनी है, उसकी लाइफ कैसे बदलनी है ये देखिए। आपके सामने मैं चालू कर रहा हूँ। इसके पहले ऊपर की चक्री को निकाल दीजिए। कोई बड़ी बात नहीं है, पीछे से स्क्रू लगे हुए उसको धीरे धीरे करके खोल दीजिए। आराम से स्क्रू खुल जाएंगे आपके बॉटम के स्क्रू खोलने के बाद इसको अलग कर दीजिए। ये बॉटम निकल चुकी है। अब आपको क्या करना है, जो स्विच में जो वायर लगा वो मेन वायर का वो पूरा निकालना है। और बटन की जो स्विच के जो वायर लगे हुए हैं स्पीड के वायर, वो कुछ नहीं करना है, उसको हाथ भी नहीं लगाना है। ऊपर का जो कैप है उसको अपन स्क्रू ड्राइवर की मदद से आराम से निकाल लेते हैं। ये देखो, थोड़ा सा अंदर दबा के प्रेस करके निकल जाएगा। स्विच का ढक्कन निकल चुका है। जो बटन घुमाते हैं वो पकड़ की मदद से छोटा सा स्क्रू लगा हुआ है, उस स्क्रू को खोलना है। लेफ्ट साइड में जो स्क्रू खुलेगा उसको ऐसे ही खोल दो। ये हाथ से बाद में ढीला होने के बाद हाथ से भी खुल सकता है, तो बड़ी बात नहीं उसमें। ये स्विच का जो नट है वो खुल चुका है। और अभी ये मेन वायर जो है उसका एक क्लिप लगा हुआ है। मेन वायर जो आया मेन इलेक्ट्रिक पावर का उसको बाहर निकाल दीजिए। बाकी स्पीड को सेट साइड नहीं करना है, मेन वायर को अलग करना है। दोनों का वायर का कनेक्शन अलग अलग करना है। अब मोटर का वायर स्पीड के साथ जुड़ा हुआ है स्विच के साथ में, उसको कुछ नहीं करना है। सिर्फ ऐसा कैसा पूरा मोटर बाहर निकाल दो। ये स्पीड के वायर को आप ऐसा कैसे रखो, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि किस में कौन सा वायर लगा हुआ है। तो इसलिए इससे कोई शेड साइड नहीं करनी है, सिर्फ मोटर को ही अलग से रखना है। अब ये मेन वायर जो है उसको जो गांठ लगी हुई है वो भी आप खोल के बाहर निकाल सकते हैं, क्योंकि उसको बाहर निकालोगे गांठ निकालने के बाद तो अच्छे से एकदम बॉडी एकदम फ्री हो गई है। अब बॉडी को अलग रख दीजिए, मोटर को अलग ले लीजिए। मोटर और स्विच जो है उसमें स्पीड के वायर लगे हुए हैं, उसको अलग है। अभी आप नया बॉडी ले लेते हैं। नया बॉडी का जो ऊपर का जो टॉप है उसमें जो है ना पैक है, थोड़ा हॉल है ना, पैक है क्योंकि वो नया है। तो उस पैक हॉल को खोलने के लिए पहले स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा छोटा सा हॉल कर देते हैं। इसको घुमा घुमा कर देखो छोटा सा हॉल हो गया। अब ये हॉल को थोड़ा बड़ा करने के लिए अपन कैंची की सहायता लेते हैं। कैंची का एक मुंह उसमें डाल के घुमाते हैं तो वो हॉल बड़ा हो जाएगा, जिसमें से आर्मेचर का जो घूमने वाला रॉड है वो बाहर आना चाहिए। इतना ही हॉल बड़ा करो जितना मिक्सर की मोटर का जो ऊपर का हॉल है वो आर्मेचर की जो है रॉड उसके अंदर घुसनी चाहिए। बस बाकी कुछ करना नहीं है, थोड़ा सा घुमाना हल्के हाथ से हो जाएगा। ये देखिए मैंने कैसे के कैंची को घुमा के हॉल को बड़ा कर दिया है। बस हो गया, इतना बड़ा साइज ही करना है, ज़्यादा बड़ा करोगे तो भी कोई मतलब नहीं है। बस हो गया है। तो आप समझ गए होंगे कि कैसे इसको पैक हॉल को खोल के मैंने घुमा के रेडी कर दिया है। एकदम फ्रेश हो गया है। अभी आपके सामने देख लीजिए पूरा कचरा निकाल के। अब ये काम इधर तक तो अपना पूरा हो गया है। अभी उसको अभी ये जो आपके सामने जो पैकेट है उसके अंदर पूरे बॉडी के पार्ट्स है, जो स्क्रू वगैरह है, पैकिंग वगैरह है, उसको लगाने गए। 4 छोटे छोटे टुकड़े हैं पैकिंग के, जो उसको गारमेंट्स बोलते हैं। तो गुरमिट जो लगे हुए हॉल में है, बॉडी के अंदर हॉल में बिठाना है। ये देखो 4 पार्ट्स है, उसमें चारों को लगा के दिखा रहा हूँ आपको। चारों को लगाने के बाद अभी मोटर को आपको उसके ऊपर सेट करना है। मोटर के अंदर जो बॉडी के है उसके अंदर देखो 4, और ये जो स्विच है उसकी आगे की साइड रहना चाहिए। मेन चीज़ ये ध्यान रखना है, स्विच वायर जो है ना आगे की साइड रहना चाहिए। और मोटर को बिठाओ अंदर से, देखो गुरमिट जो है अच्छे से बॉडी के नीचे आना चाहिए। मोटर के नीचे रबड़ को एकदम अच्छे से सेट करना है ताकि मोटर के अंदर वाइब्रेट नहीं होता है। ये रबड़ लगाने का मेन कारण ये होता है कि वाइब्रेट नहीं होती, मोटर एकदम स्मूथ चलती। ऊपर की रिंग डाल दी है रबड़ की, वो भी। और अब ये देखना कि स्क्रू कहाँ से फिटिंग हो रहा है। अभी मैंने अंगुली जो लगाई है वो नीचे वाले हॉल से मैच कर रही है, मतलब जो स्क्रू डालोगे तो उसके अंदर घुसना चाहिए, उसका सब सेट होना ज़रूरी है, नहीं तो स्क्रू साइड में जाएगा तो आप परेशान हो जाओगे। अब इसको आप दोनों हाथ से पकड़ के उल्टा कर दीजिए और उसके बाद में ये जो बॉटम है उसको हटा दीजिए। बॉटम हटाने के बाद देखिए अभी स्क्रू का मैचिंग बराबर है या नहीं। अगर मैचिंग बराबर है तो आप उसके अंदर ये जो 4 स्क्रू साथ में आए हुए हैं, चारों स्क्रू को एक बाई एक करके डालना है। अपनी दोनों अंगुली के बीच में उसको एडजस्ट करके भी बिठा सकते हैं, एकदम धीरे से, खाली हल्के हाथ से एक बार पुश करना है, कोई ज़्यादा ज़ोर से दबाने की ज़रूरत नहीं है। एक बार चारों स्क्रू सेट होना चाहिए। अब मैंने चारों स्क्रू थोड़ा हल्का हाथ से बिठा दिए है। दोनों देखो अंगुली में कैसे पोजीशन में लेना है उसके हिसाब से बिठाने का, क्योंकि उधर अपना हाथ जाता नहीं तो उसकी अंगुली जाएगी। तो अंगुली में दोनों में बीच में पकड़ के स्क्रू को बिठा रहा हूँ मैं। आप आराम से बिठा सकते हैं, छोटी पकड़ होती है पतली साइज़ की तो उससे भी बिठा सकते हैं, लेकिन मैंने हाथ से बिठाने के बाद अभी स्क्रू ड्राइवर की मदद से थोड़ा थोड़ा टाइट करना है। पूरा एक साथ में किसी को टाइट नहीं करना, थोड़ा थोड़ा घुमा के बॉडी को एडजस्ट करना है ताकि एकदम लेवल से फिट हो जाए। थोड़ा थोड़ा टाइट करने के बाद में लास्ट में आप एकदम पूरे से अच्छे से पूरा टाइट कर लीजिए। अभी जो स्विच है उस स्विच को बिठाना है अपने को। उसके अंदर स्पीड का वायर ऐसे कैसे लगा रहने दीजिए, उसको कुछ मतलब उसके साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। और जो एक साइड में कॉइल का एक वायर वो अलग से रखा है, इसको आप नट लगा सकते हो उसके ऊपर का।
ये पहले एडजस्ट करो कि उसमें बटन कैसे लगेगा। अगर स्पीड फर्स्ट की ऊपर थर्ड नहीं आनी चाहिए, इसके लिए मैं पहले उसको एडजस्ट करता हूँ, फिर उसको टाइट करना है। पहले आप सेट कर दीजिए, पहले ये एडजस्ट करना है कि जो स्विच है वो ऊपर की तरफ पहली स्पीड आनी चाहिए। ये सेट करने के बाद आपका, नहीं तो आपका स्विच उल्टा हो सकता है। आप एक जगह 1 नंबर बटन की जगह 3 नंबर बटन आ जाता है। तो मैंने अभी ये सेट कर दिया कि ऊपर की साइड में पहला बटन रह रहा है और उसके बाद में अपने को टाइट करना है। स्विच का जो नट है वो टाइट करने के बाद एकदम परफेक्ट आएगा इसका स्पीड। जैसे 1 नंबर पे 1 नंबर रहना चाहिए वैसी तरफ से आ गया है। मैंने हल्के हाथ से टाइट कर दिया। अभी पकड़ की साइड से थोड़ा हल्का सा टाइट कर लेता हूँ। ये देखो आपके सामने टाइट भी हो गया। अभी स्विच टाइट हो गया है। तो अभी इसके ऊपर का कैप भी लगा लेते हैं ताकि स्पीड का अपने को एकदम परफेक्ट अंदाजा आ गया कि सबसे ऊपर की साइड में 1 नंबर रहेगा। स्विच का साइड ऊपर की तरफ रहना चाहिए जो 1 नंबर से स्टार्ट होता है। ये मैंने स्विच को बिठा दिया, 1 2 3 नंबर चल रहा है, बराबर से काम कर रहा है। अभी आपको क्या करना है, जो ये जो रबड़ के जो लेग्स है उसके साथ में जो आए उसको अच्छे से बिठाना है। उसके अंदर कैसे बिठाना है आप देख लीजिए। पकड़ के साइड से पीछे से खींचना है और आगे से पुश करना है। अगर आगे से पुश करोगे और दबा के रखोगे और पीछे से खींचोगे तो ऑटोमेटिक जो खांचे में खांचा बैठ जाएगा और रबर का लेग्स आराम से बैठ जाएगा। ये रबर का लेग्स लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे मिक्सर वाइब्रेट नहीं होता है, मिक्सर अपनी जगह पे पैक रहता है, हिलता भी डुलता नहीं है। ये इसका मीनिंग ये होता है कि रबर के लेग लगाने का कारण ये होता है। अगर आप ये नहीं लगाओगे तो मिक्सर वाइब्रेट करेगा। अब ये जो जूने वाली बॉडी में जो सर्किट ब्रेकर है लाल कलर, ये लाल कलर का जो स्विच है बाहर निकाल चुके हैं क्योंकि ये सर्किट ब्रेकर है। मोटर के ऊपर कभी ओवरलोड होती है, मोटर ज़्यादा वजन डालते हैं या मोटर ज़्यादा कभी गर्म हो जाती है या बर्तन ज़्यादा भर के डालते हैं तो ये सर्किट ब्रेकर है, ये बाहर आ जाती है। जो जितना दिख रहा है उससे ज़्यादा बाहर आ जाता है तो मिक्सर चलना बंद हो जाता है। तो थोड़े टाइम के बाद में वापस उसको प्रेस करेंगे तो मिक्सर वापस चालू हो जाता है। ये सर्किट ब्रेकर का काम करता है, ट्रिपर का काम करता है। घर के जो लाइट की ट्रिपर होती है उसी तरह से ये सर्किट ब्रेकर मिक्सर की मोटर को जलने नहीं देता है। उसके अंदर गर्म होने से वो पहले ही सर्किट आउट हो जाता है। वो रेड कलर का जो डंडी है वो बाहर आ जाती है। उस टाइम मिक्सर काम करना बंद कर देता है, मिक्सर चलना बंद हो जाता है। तो उसके बाद में वापस आपको पुश करोगे उसी रेड बटन को तो मिक्सर चालू हो जाता है। ये इसके लिए खास लगाया जाता है। अभी जो ये मेन जो लाइन आ रही है, मेन वायर जो है उसका एक एक लाइन अपने को स्विच के अंदर लगाना है जिसमें से निकाले थे। उसमें कोई दूसरा खुला हुआ नहीं, एक ही क्लिप है, उसी क्लिप में वापस से लगाना है। उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, जिधर से निकाला था उसी जगह पे वापस लगाना है। तो ये आपका स्विच का काम तो रेडी हो गया। अभी दूसरा वायर जो बचा है उसको सर्किट ब्रेकर के अंदर लगाना है और एक अपना कॉइल का वायर जो खुला हुआ वो भी सर्किट ब्रेकर के अंदर लगाना है। मतलब 2 वायर उसके लाल वाले स्विच के अंदर लगेंगे जो लाइन घूम करके वापस मिक्सर के अंदर जाती है। मेन वायर लग करके वापस मिक्सर के अंदर जाता है, वो उसके बीच के खाली एक है। अभी जो चारों स्क्रू है वो बॉडी के बॉटम को फिट करना है। बाकी सब काम पूरा हो गया, परफेक्ट हो गया अपना। सिर्फ अपने को अभी स्क्रू फिटिंग हो गया है तो उसको एकदम स्क्रू से टाइट कर लीजिए, थोड़ा स्क्रू ड्राइवर से। अभी ये एकदम परफेक्ट हो गया है। देखो उसकी ज़िंदगी बदल गई है, उसकी सब कुछ बदल गया है, उसका कपड़े बदल गए हैं, उसकी बॉडी बदल गई है, एकदम नया हो गया है। अभी उसकी चक्री बिठाने का काम है, सिर्फ चक्री उसको पुश कर दीजिए और उसको हल्के हाथ से कुछ कोई स्क्रू ड्राइवर से वगैरह से दबा दीजिए, एकदम परफेक्ट हो गया है। अभी उसकी पूरी ज़िंदगी बदल गई है, पूरा आपने हाथ से हो गया है। आप भी कर सकते हैं घर पे, ऐसा कोई बड़ी बात है नहीं मिक्सर की बॉडी बदलना। तो अभी आप इसको क्या करना है कि इसको एकदम परफेक्ट हो गया है तो इसको अभी चेक करना है कैसा करना है। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले ऐसे ऐसे वीडियो और आपको दिखते रहे। तो ये अभी हम लोग लाइट में इसको डाल के चेक कर दें कि परफेक्ट हुआ कि नहीं। देखिए आप।